नेचर द्वारा बनाई गई चीज़ें जिन्हें देखकर आप हैरान हो जाओगे। तो देखो कैसे ये पेड़ चट्टान से अलग होने के बाद भी उग रहा है और एकदम हरा भरा है। और ये पौधा तो शायद आपने पहली बार देखा होगा, जिस पर धूप पड़ते ही वह जहरीली गैस छोड़ने लगता है, ये जो कि इंसानों के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। और ये क्यूट सा पौधा देखो जो एकदम इंसानी बच्चे के लिप्स की तरह दिखता है ना गाइस, एकदम क्यूट, नेचर का कमाल।